Assalamu alaikum, kya हाल है? So today's vlog is all about Xiaomi Poco F3. क्या आप Poco F3 पे vlog बना सकते हैं and how good it is. At the moment I'm using the wide angle lens which is on the left at the bottom of the camera. तो आज इसे vlog करेंगे, देखेंगे इसकी quality कैसी है और can you really use this phone to vlog regularly and how good is the audio, the mic quality on it. Let's start. अच्छा जी, वाइड एंगल ये व्यू चेक करें आप, स्टनिंग व्यू कितना अच्छा आ रहा है कैमरे में। तो ये बैक कैमरा जो वाइड एंगल है, देखिए व्यू कैसा आ रहा है। इवन द स्काई इज ब्यूटीफुल, कलर कॉन्ट्रास्ट एवरीथिंग। So I've just done a little short clip outdoors. It's really good. With the audio, आप audio खुद चेक कर सकते हैं कि आपको आवाज़ कैसी आ रही है, साफ़ है या नहीं. I know you can't compare with other DSLRs, but with the phone wise, it's much better. So I'm using the wide angle all the way because it codes 1080p and which is better. But with the standard lens, I'm going to use the standard lens and you'll see there's a bit of issue with the focus. तो वो जो फोकस है वो इशू वो रिजॉल्व हो जाएगा कि जब न्यू अपडेट आएगी तो वो सेट हो जाएगा कैमरा भी। अच्छा जी, ये भी मैं आगे हाथ लाऊंगा और आपको फोकस दिखाऊंगा इसकी। ये देखें जी फोकस, सी क्लोज फोकस बहुत तेज़ है, लेकिन जब ऐसे होता है इट स्लोज डाउन। सो अभी चेहरे पे करूँगा, ये देखें ये स्टैंडर्ड लेंस है, फोकस करीब से ज़्यादा हो जाता है, जब आप दूर जाते हो नथिंग लूज इज़ द फोकस। जैसे ये अभी ऐसे करेंगे, यहाँ पे फोकस होगा, ये देखें ब्यूटीफुल। अच्छा जी, फ्रंट फेसिंग कैमरा इज़ ऑल्सो गुड क्वालिटी वाइज 1080p और व्लॉगिंग के लिए सो फार ये फ़ोन बहुत अच्छा है। मेरे काफ़ी व्लॉग्स आप पीछे देखें तो जो वाइड एंगल्स हैं आपको पता चल जाएगा वो इस फ़ोन से मैंने शूट की हुई है। तो ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपको दिखाने का हूँ कि इसकी कैमरे की क्वालिटी कैसी है। और मेरे पास GoPro Hero 9 Black भी है और Canon M50, वो दोनों हैं मिररलेस कैमरा एज वेल। सो मेरे पास Canon 700D भी है। तो लेकिन फ़ोन इज़ मोर कन्वीनियंट एंड बैटरी लाइफ इज़ गेटिंग लॉन्गर एंड मोर बेटर डे बाय डे। तो ये फ्रंट कैमरा मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप इसकी क्वालिटी चेक कर सकते हैं। मैं गाड़ी में बैठा हुआ हूँ। तो अभी वी गोना गो इनडोर्स, अंदर जाएंगे शॉपिंग मॉल या किसी शॉप्स में और देखेंगे वहाँ जो ओरिजिनल लाइटिंग, ये जो नेचुरल लाइटिंग है, इसके अलावा जो अंदर लाइटिंग होती है जैसे लाइट बल्ब्स और ऐसी चीज़ें से कि इसकी क्वालिटी कैसी है। ये मैं सिर्फ ऑटो कलर पे, नो एडिटिंग, ऑटो पे शूट कर रहा हूँ। सो लेट्स सी हाउ गुड इट इज़। इंडोर लाइटिंग टेस्ट। ये जी इंडोर्स जो लाइटिंग लगी हुई है उसके साथ इंडोर्स की इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं कि अच्छी है कि नहीं। आई एम स्टिल यूजिंग वाइड एंगल लेंस, स्टेबलाइजेशन इज़ नॉट दैट गुड, लेकिन ठीक है, गुजारा आ जाता है। ये चेक करें इंडोर्स टेस्टिंग। अच्छा जी, ये स्टैंडर्ड लेंस है और ये देखें इसकी फोकस कितनी अच्छी है, ये चेक करें। Sometimes it struggles with focus, but other than that it's really good. तो ये चेक करें, फॉर द प्राइस वैल्यू ऑफ £300 ये बहुत ही सस्ता है और अच्छा फ़ोन और कैमरा है। As you can see here, clouds look really beautiful. Still using the wide angle. ये देखें clouds, beautiful. It's crystal clear. Quality बहुत अच्छी है वाइड एंगल की. Normally it drops. ये ले गए हैं जी फ्रॉम विल्कोस। आप कैमरे की क्वालिटी देखें जी कैसे फोकस कर रहा है, मैश पे भी ब्यूटीफुल।
थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।